इस अनूठे शिवलिंग पर पाताल गंगा मैया स्वयं सदियों से लगातार जलाभिषेक कर रही हैं। मां गंगा की मूर्ति की नाभि से निकलने वाले इस अविरल जल की धारा का स्रोत वैज्ञानिक आज तक नहीं समझ पाए हैं। ऐतिहासिक प्रमाण बताते हैं कि मंदिर 1500 साल पुराना है। इसकी खोज 1925 में अंग्रेजों ने रेलवे लाइन बिछाते समय की थी। झारखंड के रामगढ़ से 8 किलोमीटर दूर स्थित टूटी झरना मंदिर के बारे में मान्यता है कि यहाँ पूरी श्रद्धा के साथ मांगी गई हर मुराद पूरी होती है।